السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبارك عليه محترم علماء کرام ذمہ داران مسجد و مدرسہ حاضرین گرامی اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس درس کا موضوع ہے جیسا کہ آپ نے سنا آزادی معنی مفہوم اہمیت اور مسلمان میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں زمین کے اندر آباد کیا وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ اور ہم نے زندگی گزارنے کے تمام تر سامان تمام تر ضروری چیزیں ہم نے تمہارے لیے مہیا کر دی ہیں قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ لیکن اس کے باوجود تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو آزادی بھی انہی چیزوں میں سے ہے جو اللہ رب العالمین نے انسان کو عطا کیا ہے اور انسان کو اللہ نے مجبور نہیں بنایا اللہ نے فرمایا اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا ہم نے انسان کو دونوں راستے دکھا دیے ہیں چاہے وہ شکر گزار بنے یا ناشکرہ بنے ایک فرقہ ہے جسے فرقہ جبریہ کہا جاتا ہے جس کا یہ ماننا ہے کہ بندہ اپنی طرف سے کچھ نہیں کرتا بندے کو اللہ نے مجبور بنایا بندہ مجبور محض ہے جو بھی کرتا ہے وہ اللہ رب العالمین نے اس کے اوپر جبرن اس کو تھوپ دیا ہے کہ تجھے یہی کرنا ہے اللہ کیا فرماتے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ ہم نے دونوں راستے دکھائے فطری اعتبار سے بھی انسان اللہ رب العالمین نے اس کو آزاد بنایا ہے آزادی یہ قید کی ضد ہے ہم جانتے ہیں اور اس کا معنی مفہوم بھی ہم جانتے ہیں لیکن آزادی کی اہمیت کیا ہے اور آزادی کتنی بڑی نعمت ہے اس کو سمجھنے کے لیے بچپن کا ایک شعر بچپن میں پڑھی گئی ایک نظم جسے علامہ اقبال نے بچوں کے لیے لکھی تھی پرندے کی فریاد کے نام سے ہم سبھی جانتے ہیں آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ وہ باغ کی بہاریں وہ سب کا چہچہانا آزادیاں کہاں اب وہ اپنے گھونسلے کی اپنی خوشی سے آنا اپنی خوشی سے جانا اور قید یہ کتنی بڑی مصیبت ہے اگر اس کو سمجھنا ہو تو پرانی قوموں کے واقعات آپ کو بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں چاہے بنی اسرائیل کا معاملہ ہو چاہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے وہ 3 سال ہوں جب مکہ کے مشرکین نے سارے قبائل نے مل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا بائیکاٹ کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اپنے گھر والوں کو تمام مسلمانوں کو لے کر کے اپنی گھاٹی میں جسے شیب ابی طالب کہا جاتا ہے وہاں محصور ہو گئے وہاں قید ہو گئے آپ تصور کریں کہ اپنے ہی گھر میں اپنے ہی علاقے میں اپنے ہی شہر میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کو اور دیگر آپ کے خاندان والوں کو محصور کر دیا گیا قید کر دیا گیا کوئی بات چیت نہیں کوئی لین دین نہیں کوئی شادی بیاہ نہیں کوئی معاملات نہیں تجارت کے سامان کو باہر سے آنے والے ان سے بیچیں گے نہیں اور یہ کسی سے خرید نہیں سکتے پتے کھانے پر صحابہ کرام مجبور ہوئے چمڑے بھگو بھگو کر بچوں کو چسایا گیا بچوں کے منہ میں ڈالا گیا تاکہ ان کی بھوک ختم ہو ان کی پیاس ختم قید بہت بڑی مصیبت ہے
और आजादी इसीलिए बहुत बड़ी नेमत है। दुनिया का कोई भी इंसान, इंसान तो छोड़िए, कोई भी मखलूक कैद में रहना नहीं चाहती, कोई भी कैद को पसंद नहीं करता। एक जात थी जिसने कैद को पसंद किया, कौन है वो? कौन है? जवाब दो भाई। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। क्यों? रब्बिस सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदउननी इलैह। क्यों? इसलिए कि जेल के मुकाबले में सामने एक ऐसी मुसीबत थी जो कैद खाने से बड़ी थी, वो बदकारी की तरफ बुला रही थी, वो जिनाकारी की तरफ बुला रही थी। और बाकायदा पूरे शहर की औरतों ने ये ठान लिया था कि इसको हम अपने दामे फरेब में फंसा ले। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जब एहसास हो गया कि अब मैं बचने वाला नहीं हूं, मेरे खिलाफ साजिशें हो रही हैं, तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ऐ मेरे रब, जेल मेरे नजदीक ज्यादा महबूब है उस काम से, उस हरकत से जिसकी तरफ ये मुझे बुलाती है। कैद में शरीक। क्या पता चला कि आपके सामने दो मुसीबतें हों, एक मुसीबत आपको कैद खाने में जाकर के गुजारनी है, दूसरी मुसीबत आपकी इज्जत पर धब्बा लग जाएगा। आप कैद खाने को पसंद कर लीजिए, लेकिन अपनी इज्जत पर आप धब्बा लगने मत दीजिए। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किरदार। कोई भी कैद में रहना नहीं चाहता, किसी को कैद खाना पसंद नहीं है, किसी को बंद कमरे में रख दिया जाए ये पसंद नहीं। और मक्का के मुशरिकीन ने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जब मीटिंग की, दारुन नदवा में क्या किया जाए, ये हमारे लिए मुसीबत बनता जा रहा, तो किसी ने कहा भगा दो यहां से। कहा नहीं, ये ऑप्शन अच्छा नहीं है। एक ने कहा नहीं, भगा नहीं देते, इसको एक कमरे में बंद कर देते, मर जाएगा, मर जाएगा। ये भी पसंद नहीं किया गया। बाद में अबू जहल ने मशवरा दिया कि सारे लोग मिलकर के कत्ल कर देते। तो कैद हमेशा से एक बड़ी मुसीबत रही है। सूरतुन निसा के एक आयत में अल्लाह ने फरमाया, जब ये जिना की वजह से कानून नहीं था ये पत्थर से मारने का या 100 कोड़े मारने का, तो पहले क्या कानून था? वल्लाती यातीन अल्फाहिशत मिन निसाइकुम फस्तशिदू अलैहिन्न अरबअतन मिनकुम फइन शहिदू फअमसिकूहुन्न फिल बुयूत। अगर कोई औरत जिनाकारी में मुलव्विस पाई जाए, अगर कोई मर्द जिनाकारी में मुलव्विस पाया जाए, पहले कानून क्या था? इसको कमरे में बंद करो। हत्ता यतवफ्फाहुन्न अल मौत, या तो कि वो मर जाए, और यजअल अल्लाह लहुन्न सबीला, या अल्लाह कोई और कानून, कोई और रास्ता नाजिल कर दे, निकाल दे, दिखा दे। कैद बहुत बड़ी मुसीबत है, आजादी उसी के मुकाबले में बहुत बड़ी नेमत है। इसीलिए अल्लाह ने खुसूसी तौर से कुरान मजीद की आयत नंबर 6 में जिक्र किया, सूरह इब्राहिम, फरमाया अल्लाह ने कि याद करो कि जब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी कौम को नजात दी, और इस नेमत को मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के सामने जिक्र किया, कहा इज अंजाकुम मिन आलि फिरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब, कि ऐ बनी इसराइल याद करो, अल्लाह ने तुम्हें फिरऔन के अजाब से बचा लिया, नजात दे दिया। जबकि क्या मामला था? फिरऔन तुम्हारे बच्चों को कत्ल कर रहा था, तुम्हारी औरतों की इज्जतें महफूज नहीं थी। वफी ज़ालिकुम बलाउन मिन रब्बिकुम अज़ीम, और तुम बहुत बड़ी मुसीबत में फंसे हुए थे। अल्लाह ने निकाला इस मुसीबत से, इस कैद से, इस बंदिश से अल्लाह ने आजाद किया। और जब अल्लाह ने आजाद किया, मूसा अलैहिस्सलाम ने उसी की खुशी में रोजा रखा। कितनी तारीख को? कितनी तारीख को? 10 मुहर्रम को अल्लाह ने बनी इसराइल को फिरौन और उसके लश्कर के जुल्मो सितम से नजात दिया। और अल्लाह ने इस चीज को, इस आजादी को, आजादी की इस नेमत को कुरान में कई जगह बतौर नेमत जिक्र किया है। और आप ये जो आयत बार बार सुनते हैं ना, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर शुक्र अदा करोगे और मिलेगा, और अगर ना शुक्री करोगे मेरा अजाब सख्त है, इससे पहले वाली आयत में अल्लाह ने इसी आजादी का तज़किरा किया है। शेख ने कहा हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, आजाद भी हैं, लेकिन वैसे आजाद नहीं है जैसे दीगर मजाहिब के मानने वाले हैं। हम मुसलमान हैं, आजाद भी हैं, लेकिन हम शरीयत के कवानीन के पाबंद हैं। हमें शरीयत के कवानीन की रोशनी में जिंदगी गुजारना है,
और अल्लाह आज़ादी जैसी बहुत सी नेमतें देगा अगर इस आज़ादी की नेमत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करोगे। मेरे भाई और बुजुर्गों, मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को आज़ादी मिल गई। आगे एक और बात आज़ादी के हवाले से, 15 अगस्त सामने है, 11 तारीख है आज, 11 अगस्त, हमारा मुल्क 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। ये आज़ादी भी बहुत बड़ी नेमत है, वरना हम किसी और की कैद में होते, और इसके लिए हमारे असलाफ की कुर्बानियाँ, हमारे उलमा की कुर्बानियाँ, हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियाँ, इसका तज़किरा होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज मकातिब, मदारिस और दीगर स्कूलों में हमारे अपने लोग भी हमारे उलमा, हमारे बुजुर्गों, मुसलमानों की कुर्बानियों का तस्करा न करके दीगर कौमों की कुर्बानियों का तस्करा करते हैं। नाम आता है तो महात्मा गांधी का, नाम आता है पंडित जवाहरलाल नेहरू का, नाम आता है सुभाष चंद्र बोस का, नाम आता है भगत सिंह का, और मुसलमानों में से किसी का नाम आ गया अबुल कलाम आजाद का, किसी का नाम आ गया मौलाना मोहम्मद अली जौहर का। लेकिन अगर कुर्बानी की तारीख पढ़ो आप, कुर्बानी का तस्करा आप करो, दीगर कौमों से ज्यादा कहीं मुसलमानों के नाम आपको नजर आएंगे, चाहे वो जमात अहले हदीस के उलमा हो, अफराद हो, या दीगर और मसालिक और मजाहिब के लोग हों और अफराद हों। उलमा की कुर्बानियों से आजादी की तारीख भरी हुई है। लेकिन अफसोस ये है, अफसोस ये है कि हम अपने बच्चों को आजादी की ये तारीख याद नहीं करवाते। उन किताबों में, सिलेबस की किताबों में, निसाब की किताबों में भी इन्हीं सारे लोगों के नाम लिखे हुए हैं, मुसलमानों का नाम इक्का दुक्का कहीं जिक्र आ गया आ गया। मेरे भाई और बुजुर्गों, एक इल्जाम एतराज मुसलमानों के हवाले से लगाया जाता है कि मुसलमान इस मुल्क में रहता है लेकिन इस मुल्क में बज़ाहिर इसका बहुत बड़ा किरदार नहीं है, चाहे आजादी से पहले का मामला हो, आजादी के बाद का मामला हो। और मुसलमानों पर यह एक इल्जाम यह भी लगाया जाता है कि मुसलमान मुल्क से वफादार नहीं होता, और तारीख में ऐसे कई नामों का जिक्र किया जाता है, चाहे वो मीर जाफर हो या कोई और बंदा हो, मुसलमान का नाम ले ले करके ये कहा जाता है मुसलमान मुल्क का वफादार नहीं। शायर कहता है, दो चार को भले ही वफादार ना कहो लेकिन तमाम कौम को गद्दार ना कहो, कांटे भी नोक जन है गुले तर के साथ साथ, जय चंद का भी नाम है जाफर के साथ साथ। अगर कहीं किसी मुसलमान ने, और वो मुसलमान नहीं वो शिया है, और शिया हमारे नजदीक मुसलमान नहीं होता, गद्दारी जहां की शियों ने की, मुसलमानों ने गद्दारी नहीं की है, चलो मान लो तुम्हारे हिसाब से वो मुसलमान है, तो अगर किसी मुसलमान ने गद्दारी की है तो तुम्हारे अपने मजहब के मानने वाले लोगों ने भी गद्दारी की है। मेरे भाइयों, मुसलमान वो है और मुसलमान का दीन वो है। दुनिया वालों को बताओ, सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हो, रोजाना दिन में कई कई मर्तबा चक्कर लगाते हो, दुनिया वालों को अपनी पोस्ट, अपनी वीडियोस, ऑडियोस के जरिए बताओ कि मुसलमान वो है, मुसलमान का दीन वो है कि जिसका दीन उसे मुल्क से मोहब्बत करने की तालीम देता है। हुब्बुल वतनी मिनल ईमान, ये हदीस नहीं है, ये मौजू हदीस है जो सियासी लोगों की जबानों पर चढ़ा हुआ है कि वतन से मोहब्बत ईमान है, ये हदीस नहीं है। वतन से मोहब्बत ईमान नहीं है, लेकिन हाँ, हमारा ईमान हमें वतन से मोहब्बत करने की तालीम देता है। अंबियाए किराम ने, रसूलों ने, पैगंबरों ने, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वतन से मोहब्बत करने की तालीम दी, और इसीलिए मुसलमान जहां होता है उस इलाके का वफादार होता है, उस इलाके का खैरख्वाह होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का पहुंचे, दुआ किया, रब्बी जअल हादल बलद आमिना, ऐ रब्बे कायनात इस शहर को अमनो अमान वाला शहर बना दे। मुसलमान जहां रहता है उस शहर की अमनो सलामती के लिए दुआ करता है, वहां के लिए फिक्रमंद होता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का यह किरदार उसके सामने। और आगे बढ़े, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ किया, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन इंदा बैतिकल मुहर्रम, अल्लाह अपने खानदान को एक ऐसी जगह छोड़कर जा रहा हूं जहां आज कोई नहीं है। मकसद क्या है? लियुकीमुस्सलाह, ताकि ये नमाज कायम करे। फिर फजअल अफ़ीदतन मिनन नास, अल्लाह तुझसे दुआ करता हूँ लोगों के दिलों को इस इलाके का शौकीन और मुश्ताक बना दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्के के लिए दुआ किया, अल्लाह मक्के की मोहब्बत लोगों के दिलों में डाल दे। और आज
दुनिया का कौन सा मुसलमान 200 करोड़ से जायद की आबादी मुसलमानों की, कौन सा ऐसा मुसलमान है जिसके घर में, जिसके दिल में मक्का शहर की मोहब्बत मौजूद ना हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा, वर्ज़ुकहुम मिनस समरात, अल्लाह मक्का वालों को फलों की रोजी अता फरमा। पूरी दुनिया आप घूम जाए, जो फल, जो मेवा, जो फ्रूट आपको मक्का शहर में मिल जाएगा, दुनिया के किसी और इलाके में आपको आसानी से नहीं मिल सकता। क्यों? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वालों ने निकाल दिया, यहां से चले जाओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के सफर पर रवाना हुए और जब रास्ते में थे आपने मक्का की तरफ रुख किया। आप सोचें, तसव्वुर करें, वो इलाका, वो शहर, वो जगह, वो जमीन जहां आप पैदा हुए, बचपन गुजरा, जवानी गुजरी, जवानी के अय्याम गुजरे, जहां आपकी शादी हुई, जहां आपके अपने बचपन के साथी और दोस्त मौजूद हो, आपका अपना घराना, आपका अपना इलाका, आपके अपने लोग, 53 साल वहां रहने के बाद आपको निकलना पड़ा। आपने मक्के की तरफ रुख किया, फरमाया मा अतियबकी मिन बलदा, ऐ मक्का तुझसे ज्यादा दुनिया में अच्छा शहर कोई नहीं है। वल्लाही वल्लाही लौला अन्न कौमी अखरजूनी मिनकी मा सकंतु गैरक, अगर यहाँ के लोग, मेरी कौम के लोग मुझे यहाँ से न निकालते, मैं तेरे अलावा कहीं और रहने के लिए न जाता। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से मुल्क, इलाके, जगह, शहर से मोहब्बत करने की तालीम दी और किरदार बताया कि मुसलमान ऐसा होता है। आप मदीना पहुंचे, सहाबा को बीमारी ने घेर लिया, बुखार ने घेर लिया, सहाबा शिकायत लेकर के पहुंचे, हजरत अबू बकर सिद्दीक बीमार, हजरत बिलाल रजी अल्लाह अनु बीमार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया, अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना المدینہ कहुब्बिना मक्का औ अशद्द मिनहा, अल्लाह हमारे दिलों में मदीने की मोहब्बत ऐसे डाल दे जैसे हम मक्के से मोहब्बत करते हैं, या मक्के से ज्यादा मदीने की मोहब्बत हमारे दिल में पैदा कर दे। आज दुनिया में मुसलमान उस शहर से मोहब्बत करता है जिसे मदीनतुर रसूल कहा जाता है और जिसे नबी के आने से पहले यसरिब का नाम दिया जाता था। ये सारी तालीमात हमारी शरीयत हमें ये बताती है, मुल्क में रहो, जहां रहो, जिस इलाके में रहो, वफादार रहो, खैरख्वाह रहो, मोहब्बत करने वाले रहो, वहाँ की ज़मीनों को नुकसान न पहुँचाओ, वहाँ की गलियों को नुकसान न पहुँचाओ, वहाँ के सामान को नुकसान न पहुँचाओ। तुम्हारी ज़ात से, तुम्हारी बात से किसी दूसरे को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। ये एक मुसलमान का किरदार है जो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं। मेरे भाई और बुज़ुर्गों, आज हम आज़ाद हैं, ये मुल्क आज़ाद है। 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, 15 अगस्त 2024 का ये साल आ रहा है, ये दिन आ रहा है, मुसलमान आज़ादियाँ मनाता है, मुसलमान आज़ादियाँ मनाता है, लेकिन आज़ादी मनाने के चक्कर में बहुत से गलत काम भी कर जाता है। वो गलत काम क्या है? जो काम नहीं करना चाहिए उस काम को बड़ी आसानी के साथ अंजाम देता है। कुछ लोग वतन से मोहब्बत को दिखाने के चक्कर में ऐसी ऐसी गलत हरकतें करते हैं कि अपनी जान को खतरे में डाल देते हैं। आप देखें, 15 अगस्त आएगा, कोई जो है बाइक पर दोनों पैर ऊपर रखे हुआ है, कोई दोनों हाथ इधर रखे हुआ है, करतबबाजियां कर रहे हैं, ये अपनी जान को जोखिम में डालना है। और आगे बढ़े, हमारे मदारिस में, इस्लाम मदारिस में खास तौर से बच्चियों को स्टेज से ड्रामों के जरिए और दीगर तकरीबात के जरिए नचाया जाता है, झुमाया जाता है, डांस कराया जाता है। क्या नाम दिया जाता है? एक्शन ड्रामा। एक्शन ड्रामा है। शराब को दूध का नाम दे दो, शराब नहीं हो जाता, वो नाच है, वो गाना है, वो थिरकना है। और बस फर्क ये है उसमें म्यूजिक नहीं है, फर्क ये है उसमें कोई फेमस एक्टर नहीं आया हुआ है, लेकिन नाचना ये भी है, ड्रामा ये। हमारे अपने माँ बाप, हमारे अपने गार्जियन, हमारे अपने जिम्मेदार अपनी आंखों से देख रहे होते हमारी बच्ची को नचाया जा रहा, खुश हो जाते, हमारी बच्ची ने बड़ा अच्छा ड्रामा पेश किया। ऐसा ड्रामा किस काम का? ऐसा, और कमाल की बात क्या है, उसकी वीडियो बना बना करके सोशल मीडिया पर डाला जाता है। ओ भाई, किसने कहा आपको डालने के लिए? कौन आपसे प्रूफ मांग रहा है कि आपकी बच्चियों ने ये काम किया कि नहीं किया? आप ये काम, ये हरकत, ये चीज, ये अमल क्यों कर रहे? इसलिए कि आप आजाद हैं? आप आजाद नहीं हैं। आप मुल्क में आजाद हैं लेकिन आप शरीयत के कवानीन के पाबंद हैं। आप जहां कहीं ऐसी हरकतें देखें, आप बहैसियत मुसलमान जिम्मेदारों को बताएं, जिम्मेदारों को बताएं
और इस मौके पर इस साल बहुत पहले से लोगों ने आगाही दी, और पिछले दिनों जब 26 जनवरी का मामला आया था हमने इस पर एक वीडियो भी बनाया कि लोगों को बेदार होना चाहिए कि आपकी बच्चियां, आपकी बड़ी बड़ी बेटियां स्टेज पर आकर के कहीं मस्जिद में, कहीं मदरसे में, कहीं कहीं और किसी जगह एक्शन ड्रामे के नाम पर, चाहे स्कूल हो, कॉलेज हो, यूनिवर्सिटीज हो, एक्शन ड्रामे के नाम पर, आजादी के नाम पर इस तरह थिरकने और नाचने का काम करती है। हमारी शरीयत इसकी इजाजत नहीं देती। आप झंडा लहराओ, आप झंडा लहराओ, घरों को सजाओ, गलियों को सजाओ, कुमकुमे लगाओ, जो आपको दुनियावी हिसाब से करना है करो, लेकिन अपनी इज्जत के खिलाफ जाकर के शरीयत आपको कोई ऐसा करतब, कोई ऐसा काम करने की इजाजत नहीं देती है जिससे आपकी इज्जत पर हर्फ आता हो। मेरे भाई और बुजुर्गों, एक पैगाम मैंने पहले आपको दे दिया कि आजादी में, जंगे आजादी में हमारे लोगों ने क्या कुर्बानियां पेश की, क्या कुर्बानियां पेश की। आप जानते पंडित जवाहरलाल नेहरू का वो मशहूर मकूला जो उलमाए सादिकपुर, जो पटना का इलाका है, उनके हवाले से कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कि अगर उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियों को तराजू के एक पलड़े में और पूरे मुल्क के लोगों की कुर्बानियों को तराजू के दूसरे पलड़े में रख दिया जाए, उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियों का पलड़ा भारी हो जाएगा। सवाल यह है कि सादिकपुर में रहता कौन था? सवाल यह है कि पटना के उस इलाके में जिसके बारे में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह स्टेटस दिया और यह जुमला अपनी जबान से निकाला, सवाल यह है वहां रहता कौन था? वहां जमाते अहले हदीस के अफराद हुआ करते थे, वहां उलमाए अहले हदीस हुआ करते थे, और आजादी की जंग में इन्होंने अपनी अपनी कुर्बानियां पेश की, दीगर मजाहिब के लोगों ने कुर्बानियां पेश की, क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या सिख, क्या ईसाई, सबने अपनी अपनी कुर्बानियां पेश की। लेकिन दूसरे तो अपने लोगों की कुर्बानियों का तस्करा करते हैं, हम बहसियत मुसलमान अपने लोगों की कुर्बानियों का तस्करा क्यों नहीं करते? हमें गिनती के चंद नाम याद है, गिनती के चंद नाम याद है, 10 उंगलियां खत्म नहीं होंगी लेकिन नाम खत्म हो जाते हैं, सिर्फ चंद नाम, लेकिन पूरी एक तहरीक है। सबसे पहले फतवा दिया किसने, सबसे पहले फतवा दिया किसने? एक आलिम ने आजादी के लिए। और तहरीक शहीदैन में कौन? उलमा। और दिल्ली से बंगाल तक सारी कुर्बानियों का पूरा सिलसिला उलमाए किराम। और आप देखें ये काला पानी की सजाएं जो दी गई किसको दी गई? अंग्रेजों के हवाले अगर आप लें, अंग्रेज मुअर्रिखीन के हवाले अगर आप लें, तो अहले हदीस उलमा की कुर्बानियां जगह जगह हैं। आप काला पानी नामी किताब पढ़ो, आप और दीगर किताब पढ़ो जो W.W. हिंटर नाम के मुअर्रिख ने लिखी है, आपको पूरी एक तारीख मालूम होगी कैसी कैसी मशक्कतें बर्दाश्त की है। काल कोठरी में, जिसे हमारी जबान में कहा जाता है, बंद कर दिया गया, कैद कर दिया गया, बसा औकात 4x6 की जगह में या 4x4 की जगह में दो दो तीन तीन लोगों को रख दिया गया। यही रहना है, खाना है, यही सारी जरूरतें पूरी करनी है, यही पेशाब पखाने के मरहले से गुजरना है, और खाने के नाम पर क्या दिया जाएगा? एक रोटी, थोड़ा सा साग, रोटी भी कैसी, उसमें 2/3 बाल है, मिट्टी है, थोड़ा सा उसमें जो है कोई गेहूं का जौ का हिस्सा मौजूद है। ये खा खा करके हमारे उलमा ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे असलाफ ने कुर्बानियां पेश की हैं, और हमारा अपना बेटा, हमारा अपना भाई, हमारी अपनी बहन स्टेज पर स्पीच देते हुए नाम लेती है फलां का, फलां का, फलां का, और नाम लेते हुए मुसलमानों का तस्करा नहीं आता। ये बड़े अफसोस की बात है। हम सभी को जानना चाहिए कि जंग आज़ादी में हमारे उलमा ने, मुसलमानों ने क्या कुर्बानियाँ पेश की हैं। मेरे भाइयों, आज़ादी इसके तकाजे क्या हैं? हम आज़ाद हैं, इस मुल्क में हम आज़ाद हैं, और दीगर तमाम लोगों तक ये मैसेज, ये पैगाम पहुंचना चाहिए कि हम आज़ाद हैं तो इस आज़ादी के तकाजे क्या हैं, ये आज़ादी हमसे किन चीज़ों का डिमांड करती है। नंबर एक, अल्लाह का शुक्र अदा करना, अल्लाह का शुक्र अदा करना कि हम आज़ाद हैं, हमें इस नेमत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने शुक्र अदा किया जब बनी इसराइल को, मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के जुल्म व सितम से निजात मिली, शुक्र अदा किया उन्होंने। ऐसे ही हम आजाद हैं, हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। नंबर दो, अकीदे तौहीद को कायम करना। हम आजाद हैं इसका मतलब ये नहीं कि अपनी मर्जी से जो चाहें करें, जहां चाहें जो चाहें जैसे करें। आजादी बाकी रखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? अल्लाह की तौहीद की तरफ लोगों को बुलाना पड़ेगा।
अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना आमनु वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अमन, कि जो लोग ईमान लाए और ईमान के साथ शिर्क को नहीं मिलाया इन्हीं लोगों के लिए क्या है, अमन है। और अमन कब मिलता है, जब आजादी होती है। मफ़हूम मुखालिफ क्या है, अपोजिट मीनिंग क्या है, अगर आप तौहीद के साथ शिर्क करोगे अल्लाह अमन की नेमत छीन लेगा। कैसे, आपको किसी के हाथ का खिलौना बना करके, आपको किसी की कैद में डाल करके। ये अल्लाह का कानून है, ये अल्लाह का उसूल है कि जब आप अल्लाह के फरमान के मुताबिक नहीं चलेंगे, तौहीद को कायम नहीं करेंगे, अल्लाह ताला आपसे अमन व अमान की नेमत छीन करके आपको किसी के हाथ का खिलौना बना देगा। ये नंबर दो। नंबर तीन, इस्लामी कवानीन का क़याम। इस्लामी कवानीन का क़याम कि शरीयत ने जो जो कानून, जो जो, इसीलिए हमारे उलमा ने, हमारे बुजुर्गों ने, जब ये कानून बन रहा था जमहूरियत का कानून 1950 में 26 जनवरी को जो बनाया गया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सदारत में, अगुवाई में, हमारे उलमा ने बाकायदा मुस्लिम पर्सनल लॉ के नाम से सारी कवानीन, सारी शर्तें इस जमहूरियत के कानून और उसके तमाम तर चीज़ों की रोशनी में मुसलमानों का अपना पर्सनल कानून, उसकी डिमांड की और बाकायदा इस डिमांड को जो है कबूल किया गया। क्यों ऐसा, इसलिए कि हम आज़ाद हैं लेकिन हम मुसलमान भी हैं और बहैसियत मुसलमान हमारा दीन हमसे कुछ बातों का तकाजा करता है। अगर उन तकाजों को हम पूरा नहीं करते हैं तो अल्लाह हमारा रब हमसे नाराज होगा। इसलिए आज़ादी मिली है, इसका तकाजा ये है कि इस्लामी कवानीन पर अमल करो, वरना आज़ाद रह करके आप सोचो जैसे चाहो कारोबार करो, जैसे चाहो मार्केट में रहो, जिसको चाहो धोखा दो। तो सुनो, वलमियन कसुर मिकिया लवल मीज़ान, जब कोई कौम नाप तोल में कमी कर दे अल्लाह के कानून से खिलवाड़ करे, इल्ला उखिदु बिस्सिनीन, अल्लाह बारिश छीन लेता है, वो शिद्दतिल मौऊना, अल्लाह महंगाई उस बाजार में मार्केट में ले आता है, वो जौरी सुल्तानी अलैहिम, और किसी जालिम हुक्मरान को अल्लाह इसी कौम पर मुसल्लत कर देता है। आप आजाद हैं लेकिन आप इस्लामी कानून के पाबंद हैं। जहां आप इस्लामी कानून को तोड़ेंगे वहां अल्लाह आपके मार्केट में, आपके इलाके में ऐसी ऐसी मुसीबतें पैदा कर देगा। एक और चीज, एक और तकाजा, अदलो इंसाफ की तनफीस करना। आपको चाहे आप अपने घर के जिम्मेदार हैं, किसी मस्जिद के जिम्मेदार हैं, किसी मदरसे के जिम्मेदार हैं, किसी इलाके के जिम्मेदार हैं, आप एक सियासी जो है लीडर हैं, नेता हैं, आपका इलाके में एक नाम है, एक रसूख है, आपको इन तमाम मकामात पर अदलो इंसाफ के तराजू को कायम करना है। और ये इतनी अहम चीज है ना, इसकी वजह से आसमानों जमीन का निजाम कायम है। लकद अरसलना रसूलना बिल बयिनात व अनज़लना मअहुम अल किताब वल मीज़ान लियकूम अन्नास बिल क़िस्त। अल्लाह ने फरमाया कि हमने ये अदलो इंसाफ नामी कानून जो नाजिल किया, क्यों, ताकि दुनिया में अदलो इंसाफ का बोलबाला हो। इसीलिए बाज़ सलफ ने कहा है कि अल्लाह किसी मुशरिक की हुकूमत को बाकी रख सकता है लेकिन किसी जालिम की हुकूमत को अल्लाह बाकी नहीं रखता। किसी मुशरिक की हुकूमत कायम रह सकती है लेकिन अल्लाह किसी जालिम की हुकूमत को बाकी नहीं रखता, इसलिए कि वो अदलो इंसाफ के साथ खिलवाड़ करता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दिया, फरमाया ये अदलो इंसाफ का कानून, ये अदलो इंसाफ, अगर आपके हाथ में हुकूमत है, कानून है, इमारत है, आप जिम्मेदार हैं, चाहे आप किसी स्कूल के या किसी भी जगह के जिम्मेदार, अल्लाह क्या फरमाते हैं, कूनू कवामीन बिल किस्त शुहदा अलिल्लाह, अल्लाह के लिए अदलो इंसाफ को कायम करो और किसी का मुंह देख करके, चेहरा देख करके फैसला मत करो। एक और चीज, आजादी का तकाजा, आजिजी इंकिसारी, अपने आप को बड़ा बना करके मत रखो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में आप दाखिल हुए, जब मक्का फतेह हुआ 10,000 सहाबा का लश्कर आया, मक्का फतेह हो गया बड़े आराम से सुकून के साथ, इक्का दुक्का झिड़प के वाकयात हुए, मक्का फतेह हो गया, लेकिन आपने ये नहीं दिखाया है मैं हूं, नहीं, आजिजी इंकिसारी तवाजो, आपने ऐलान कर दिया कि सारे लोग अमन में है, सुकून में, कैसे, अमनो अमान का ऐलान किया, जो फला जगह चला जाए उसको अमनो अमान, जो अबू सुफियान के घर में चला जाए उसको अमनो अमान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
कोई जुल्म का मामला नहीं किया, कोई तकब्बुर का मामला नहीं किया, कोई घमंड नहीं दिखाया आपने, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजिजी और इंकिसारी इख्तियार की और दुश्मन सामने थे लेकिन उसके बावजूद उनके साथ रहम व करम का मामला किया। एक और चीज इसी में, अफ़ो दरगुजर, अगर आप मजबूत हैं, आजाद हैं, आजादी आपको मिल गई है और उसमें भी आप मजबूत हैं, तो किसी के साथ आपको ऐसा रवैया इख्तियार नहीं करना चाहिए कि उसकी वजह से वो कमजोर पिस जाए। अफ़ो दरगुजर का मामला कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतेह किया और आपके हाथ में मक्का आ गया तो आपने क्या ऐलान किया, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, जाओ तुम सब के सब आजाद हो, कोई तुमसे बदला नहीं लिया जाएगा, कोई तुमसे बदला नहीं लिया जाएगा। और साथ ही साथ आजादी का एक तकाजा यह भी है कि हम इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ रहें। आज देखिए, हम मैं नहीं कह रहा कि इत्तेहाद हो ही जाएगा, कोशिश करना चाहिए, लेकिन आज देखें एक घर में हम मुत्तहिद नहीं हो पाते तो पूरे मुल्क में हम मुत्तहिद कैसे हो सकते हैं। अपने अपने इलाके में हमें इत्तेहाद के साथ, मसला क्या है, कोई अपने स्टेटस से नीचे आना ही नहीं चाहता, हर एक को ओहदा चाहिए। क्यों चाहिए भाई? ओहदा रहेगा, ज्यादा सवालों जवाब आपसे होगा, आपको उतना ही ज्यादा अल्लाह के यहां आपसे पूछ गछ की जाएगी, अल्लाह ताला आपसे सवाल जवाब करेगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहदा मांगने से बचने की आपने तालीम दी। जो जितना बड़ा होता है ओहदे वाला, मालदार जैसा भी, उससे उतना ही ज्यादा सवाल होगा। हर कोई ओहदेदार बनना चाहता है, जिम्मेदार बनना चाहता है, नहीं, थोड़ा सा नीचे आ जाइए। जिम्मेदारों के साथ कॉपरेट कीजिए, जहां कोई जिम्मेदार गलत कर रहा है मोहब्बत से समझाइए। और ये इत्तेहाद इत्तेफाक के साथ किसी की टांग खींचना, किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ करना, ये सारे मामलात नहीं होने चाहिए। तो ये आजादी के तकाजे हैं कि आजाद मुल्क में, आजाद इलाके में हमें इस तरह का काम करना चाहिए और ये चीजें हमें पूरी करना चाहिए। ये बातें हो गई। आखिरी बात बता करके बात खत्म करता हूं। हम मुसलमान हैं आजाद मुल्क में भी अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत हद तक हम अपने दीन पर अमल करने के लिए भी आजाद हैं। लेकिन बहैसियत मुसलमान सबसे बड़ी आजादी क्या है, एक मुसलमान के लिए सबसे बड़ी आजादी क्या है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िला अल-जन्ना, सबसे बड़ी आजादी क्या है कि जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। जहन्नम से बच जाना ये सबसे बड़ी आजादी है। अगर कोई जहन्नम से नहीं बच सका, वो दुनिया में खा कितने ही ज्यादा आजाद मुल्क में रहता हो, लेकिन फिर उसकी आजादी आजादी नहीं है। ये दुनिया की जिंदगी चंद रोजा, बल तुसिरून अलहयात दुनिया, हम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हैं, वल आखिरतु खैरुन व अबका, आखिरत बेहतर भी है, आखिरत बाकी भी रहने वाली, वमा हाज़िहिल हयातु दुनिया इल्ला लहवुन व लाइब, ये दुनिया खेल कूद है, तमाशा है, जैसे तैसे गुजर जाएगी, वो इन दारल आखिरत लहियल हयवान, आखिरत की जिंदगी ये बाकी रहने वाली है, लौ कानू यालमून, काश लोग समझते तो दुनिया में रहिए, आजाद मुल्क में रहिए, आजादी का दिन आए आजादी मनाइए, दूसरों के साथ अच्छा सलूक कीजिए, लेकिन अपने आप को उस बड़ी आजादी के लिए तैयार कीजिए जो बड़ी आजादी जहन्नम की सूरत में मिलने वाली है, और जो बड़ी आजादी दाहिने हाथ में नामे आमाल के मिलने की सूरत में आपको मिलने वाली है। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन से, अल्लाह हम सभी को आजादी का माना मफहूम समझने और जो इसके तकाजे हैं उन तकाजों को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।